ਅੱਜ ਆਪਾਂ लॉक रिपेयर करने अलमारी की अलमारी होती है ना जी, वो लॉक करके रखेंगे। पूरा ख़राब हो गया, अंदर से पूरा टूट गया है, फ्री हो गया पूरा, कोई काम नहीं कर रहा है। अलमारी भी बंद नहीं हो रही, अंदर से बाहर को आ रही है, पूरा टूट गया। अभी इसका खोल के देखते हैं 10 पीछे से कवर क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले हम जो हैंडल का नाले को खोलेंगे, पूरा खराब हो गया। ये अपना हैंडल है, अंदर से हैंडल ऐसा होता है। अभी जो ऊपर पत्ती लगी हुई है वो खोलेंगे, उसका स्क्रू खोलेंगे। जी अपना खुल गया है पूरा। अभी देखो इसका, देखो अंदर से जो टूट गया पत्ती, पूरा पत्ती लगा था टूट गया। अभी जो नया लगाएंगे चेंज करें इसका। अभी ये टूटा हुआ उसका ना रबड़ होता है, उसको ग्राइंडर से काट देंगे। जो टूटा पत्ती अपना ऐसा लॉक होता है, वो इसी से पूरा काम होता है। ये 30 रुपये का आता है, ज़्यादा महंगा नहीं है। अभी इसको लगा के रबड़ होता है, उसको भी झंड कर देंगे। ठीक है जी, ला दिया अपना। अभी थोड़ा धीरे धीरे हैम्पर मारना है, इसका टूटने का खतरा रहता है भैया। अभी पूरा फिक्स हो गया है, अलमारी में लगा के देखते हैं। ठीक है, पत्ती लगा के देखते हैं ऊपर का। ये पहले खोला था, इसके 2 स्क्रू है, वो लगा देना। अभी इसका हैंडल लगाएंगे, वो लगा के देखते हैं अभी काम करता है या नहीं करता। बेना काम है, देखो लॉक खुल गया। हाँ देखो, क्या लॉक लग गया।
लॉक खुल गया, लॉक लग गया, नहीं थले होंदा, लॉक खुल गया। बस इन्ना की काम है, ज़्यादा लंबा जोड़ा काम नहीं है। आप बंद कर सकते हैं, ठीक है। तो बंद लो जी, बंद हो।